یِنہٕ جان نی اور ایمان بغٲر آسہِ جان، نٮ۪مازِ بغٲر آسہِ، پردٕ بغٲر آسہِ، شرمہِ بغٲر آسہِ، رُشوت سۭتۍ آسہِ، سوٗد سۭتۍ آسہِ، سکینڈل سۭتۍ آسہِ، چاہے سُہ قومُک لیڈر آسہِ، چاہے سُہ قومُک حکمران آسہِ، چاہے سُہ قومُک جوان آسہِ، چاہے قومُک انٹلیکٹ آسہِ، چاہے سُہ قومُک بِزنِس کلاس آسہِ، چاہے سُہ قومُک ہاں بِکھٲرۍ آسہِ، یِنا ایمان بغٲر موت یی، یِنا توبہٕ بغٲر موت یی، تیٚلہِ کیاہ روٗد ہاں مےٚ تہٕ أمِس ہوٗنِس فرق. اس لیے یِیو خۄداے مناوُن، اللہ کو دِل میں بسا لو، روٗٹھے ہوئے رۄب کو منا لو، اللہ کو اپنا بنا لو، اللہ کو اپنا بنا لو، روٗٹھے ہوئے رۄب کو منا لو، اللہ کو دِل میں بسا لو. اب آ جاؤ بھائیو، اب آ جاؤ بہنو، اب آ جاؤ. یہ دُکانیں بند ہو جائیں گی موت کے وقت، موت چی سہتے کتھو چلی زے، کھیلہِ منٛز کڑیو ژٲرِتھ اکھ، موت شربت چندرس تراو بلی زے، سُلہِ کونا گوٚیوکھ ژیٖنِتھ کتھ، کیاہ کٔرزِ مردس مرنہِ نن وکھانن، کمن جانن چھل چھانگر گٔے، پونزن ژمِتھ گوٚو نوین بانن، وٲلۍ گٔے وانن پھالو دِتھ، دۄہ کہِ لمہٕ لمہٕ لگی یتھ کمزور جانس. یار بٲے انن سمنے کۭتی، سمِتھ بٲے بینہِ والنے سرانس، لٔمۍ لٔمۍ بارو دِنے کۭتی، کفنہ ولنے أدرِس پانس، کفنہ ولنے اتھ کمزور تہٕ أدرِس پانس، نُنڈی تہِ ڈیٖنشِتھ لگیو پانس سۭتی، ترٲوِتھ نے اند مٲدانس، ترٲوِتھ نے منٛز قبرستانس، سمِتھ میٚژ پٮ۪ٹھٕ ژلنے کۭتی، سمِتھ میٚژ پٮ۪ٹھٕ ٹھُکنے کۭتی، دیٖشت کل کوٚو مُٹھی نادانس، یتھ جایہِ ویٖر گٔے رٔہِتھ کۭتی، یتھ جایہِ دفتر ابابہٕ وزان، تتھ جایہِ شیطان گرٛزان آسہِ، تی آسن کراین آسہِ پزان، تَوے صاحب بلایہِ سوزان آسہِ، نصر بابہٕ وار بوز گورٕ سُنٛد وژھنُے، سورسٕے اورٕ آسہِ مورٕ سُنٛد تاج، لُکھ پتہٕ پکن دُنیا ژوٗرن، لاگن میمبرن مقبرن باج، تیٚلہِ مالہِ آسنے تِتھی کیرن، ٹنٛگ ژوٗنٛٹھۍ پپن ژیرن سۭتۍ، ماجہِ کُرٮ۪تھ واس کٔرِتھ نیرن، دۄہ دیٖن برن گٲرن سۭتۍ، یی وۄنۍ حقس، یی وۄنۍ خۄدایس خۄش دُنیا لوٗرُن، سۄ مالہِ آسہِ واندر راج. ٲخری بار چھِ بیٚیہِ گُزٲرِش یِوان کرنہٕ، سٲری تٲجر حضرات، سٲری دُکاندار حضرات، سٲری بستی وٲلۍ دوٗر نزدیٖک حضرات، اور موبایل پٮ۪ٹھ کرو پنٕنٮ۪ن دوستن یارن فون، ؤلِو ؤلِو ہاں ؤلِو، خۄداے رنٛزناوُن، نبی رنٛزناوُن، ودنا کرو، توبہٕ کرو. یُس توبس چھو بشارت، دُنیا زندگی تہِ گژھِ امہِ کھۄتہٕ آباد، اور ٲخٕر تہِ بنہِ آباد. اور میانیو جُرو عزیزو، خۄدا چھُ توبس خۄش گژھان. تہٕ اِنہی کلمات کے ساتھ میں محترم قاری ارشد صاحب سے گزارش کروں گا کہ وقتی مقرر کے اعتبار سے وہ تشریف لائے، اور انشاءاللہ کلامی اللہ پاک، کلامت کلامی اللہ جل جلال ومن والہ و جل شان جل شانو جل ذکرہ کتاب اللہ قرآن مقدس سے مجلس کا آغاز فرمائے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة،
أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم جزاكم الله خيرا احسن الجزاء اب میں محترم اعجاز صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور نعت نبی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مستفید فرمائیں لا یمکن الثناء کما کان حقہ بعد از خدا بزرگ تی کس سے مختصر اللہ تو اللہ ہے اللہ کی مخلوق میں اگر سب سے اعلیٰ افضل مقام ہے وہ ہے جناب حضرت رسول کریم کا صلی اللہ علیہ وسلم جب حسن تھا ان کا جلوہ نما جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہ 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 جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہ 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 اللہ
अल्लाह। जिस वक्त थे खिदमत में उनके अबू बकर उमर उस्मान अली, जिस वक्त थे खिदमत में उनके अबू बकर उमर उस्मान अली, उस वक्त रसूल अकरम के दरबार का आलम क्या होगा। अल्लाह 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 अल्लाह। जिस वक्त हलीमा की गोदी अनवार खुदा से रोशन थी, जिस वक्त हलीमा की गोदी अनवार खुदा से रोशन थी, उस वक्त हलीमा दाई के घर बाहर का आलम क्या होगा। अल्लाह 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 अल्लाह। गोडों को चला के सागर पर इस्लाम का परचम लहराया है, गोडों को चला के सागर पर इस्लाम का परचम लहराया है। ये शान है उनके गुलामों की, सरदार का आलम क्या होगा। अल्लाह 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 अल्लाह। सुन सुन के सहाबा की बातें कुफार मुसलमा होते थे, सुन सुन के सहाबा की बातें कुफार मुसलमा होते थे, फिर मेरे रसूल अकरम की गुफ्तार का आलम क्या होगा। अल्लाह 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 अल्लाह। तैबा से हवाएं आती है, बेकल को सुकून मिल जाता है, तैबा से हवाएं आती है, बेकल को सुकून मिल जाता है। इस पार का जब ये आलम है, उस पार का आलम क्या होगा। अल्लाह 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 अल्लाह।
अल्लाह जब हुस्न था उनका जलवा नुमा अनवार का आलम क्या होगा हर कोई फिदा है बिंदे के दीदार का आलम क्या होगा अल्लाह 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 जज़ाकुम अल्लाह खैर अहसन जज़ा। अब मैं बिला किसी तखीर के मोहतरम दारुल उलूम बिलालिया और इस जो भी तौबा मजालिस हो रही है तो हज़रत की सरपरस्ती में अल्लाह इनको हर एतबार से बरकत नसीब फरमाए और हमें मुस्तफ़ीद होने की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन तो करें। यानी मेरा मुराद हज़रत मुफ्ती अब्दुर रशीद साहब दाम बरकात से गुजारिश है कि वह तशरीफ़ लाए। अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह कफ़ा वस्सलामु अला इबादिहिल्लज़ीन इस्तफ़ा अम्मा बाद क़ालल्लाहु तबारक व तआला अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम قال تعالى والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحت الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم حضرات سامعین بزرگوں اور دوستو ये मजलिस चूँकि मजलिस तौबा है इसलिए मैंने कुरान पाक की जो आयत तिलावत की उसमें अल्लाह तबारक व ताला तौबा और कबूल तौबा के सिलसिले में खुद ही इरशाद फरमाते हैं कि वल्लज़ीन इज़ा फ़अलू फ़ाहिशा वो लोग जब कोई फ़ोहश काम करते हैं कोई गुनाह करते हैं वल्लज़ीन इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन अव ज़लमू अन्फुसहुम अल्लाह ताला की नाफरमानी करके अपनी जानों पर ज़ुल्म करते हैं तो फौरन ज़िक्रुल्लाह उन्हें फौरन अल्लाह याद आ जाता है उन्हें फौरन ये ध्यान आ जाता है कि हमने किस ज़ात की नाफरमानी की। और ईमान वालों की ये शान है। ईमान वाले से गुनाह हो सकता है लेकिन ईमान वाला गुनाह करने के बाद अपनी उस हालत पर कायम रहे ये ईमान वाले की शान नहीं बल्कि ईमान के वाले की ईमान का तकाजा है कि वो गुनाह करते करते भी अल्लाह से माफ़ी मांगता है। गुनाह करने के बाद तो ही बाज़ मरतबा गुनाह करने से पहले और गुनाह के इरादे से फौरन उस पर अल्लाह ताला की ऐसी अजमत छा जाती है कि वो गुनाह कर ही नहीं सकता और अगर नफ्स शैतान के बहकावे में आ गया
तो आम आदमी गुनाह करते हुए जो लज्जत महसूस करता है, ईमान वाला गुनाह करते हुए उस लज्जत को गैर ईमान वाले की तरह महसूस नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसके अंदर ईमान मौजूद है। उसका नफ्स अंदर ही अंदर अंदर ही अंदर उसको मलामत करता है। वल्लज़ीन इज़ा फ़अलु फ़ाहशतन औ ज़लमु अन्फ़ुसहुम ज़करुल्लाह, फौरन उन्हें क्या याद, कौन याद आया? अल्लाह। इस आयत के अंदर अल्लाह तबारक व ताला ने कबूल तौबा के लिए तीन चीज़ें और मग़फ़िरत के लिए तीन चीज़ें ज़रूरी करार दी। सबसे पहले नदामत, वल्लज़ीन इज़ा फ़अलु फ़ाहशतन औ ज़लमु ज़करुल्लाह, फौरन उनको कौन याद आया? अल्लाह। कि हाय मैंने किस अजीम ज़ात की क्या कर ली, नाफरमान। ये नदामत है, ये शर्मंदगी है। और ये नदामत और शर्मंदगी गोया कि तौबा का पहला जीना है। इस पहले जीने को तय किए बगैर आदमी आगे बढ़ ही नहीं सकता। इसीलिए इमामुल अंबिया हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद की गालिबन रिवायत है, वो फरमाते हैं अन नदमु अत्तौबा, नदामत ही तौबा है। गुनहगार दो कस्म के होते हैं, एक नादिम और हसास गुनहगार और एक है जरी और बेहिस गुनहगार। दोनों में आसमान और जमीन का फर्क। जरी और बेहिस गुनहगार का मतलब क्या है कि गुनाह कर लिया, उस गुनाह करने के बाद उसको अपने गुनाह का एहसास ही नहीं, ये तो है बेहिस गुनहगार। और जरी होने का मतलब यह है कि अपने उस गुनाह पर नदामत और शर्मंदगी के बजाय इतराता है और दूसरों के सामने फख्रन उस गुनाह का क्या करता है, तज़किरा करता है। तो ये मुजरिम बेहिस मुजरिम है और जरी मुजरिम है। और इसके मुकाबले में दूसरा मुजरिम हसास मुजरिम, हसास गुनहगार, कि गुनाह तो कर लिया लेकिन उसको एक एहसास है कि मैंने गुनाह कर लिया। ये जो आयत ज़करुल्लाह, फौरन उन्हें कौन याद आया? अल्लाह। यानी उसको अपने गुनाह का एहसास हो गया। तो सबसे पहली चीज क्या है? नदामत और शर्मंदगी। इसीलिए इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो इसको ईमान करार दिया कि ईमान वाला बंदा जब गुनाह करके बेचैन हो जाए, इजा सर्रत का हसनत का वसात का सैयत का फंत मोमिन, कि तुम्हारा तुम्हारी नेकी तुमको खुश कर दे और तुम्हारा गुनाह तुमको बेचैन कर दे, फअंत मोमिनुन, फिर तो तुम मोमिन हो। इससे मालूम हुआ कि अगर ईमान वाले बंदे को नेकी करके खुशी नहीं हुई कि अल्लाह ताला ने मुझे तौफीक दी, और गुनाह करके उसको ननामत ही नहीं, शर्मंदगी नहीं, फिर तो ईमान ही का मामला अल्लाह ही बेहतर जानता है कि ईमान है भी कि नहीं, या और अगर है तो इस दर्जे का ईमान है कि वो ईमान कहलाने के भी लायक नहीं। तो पहली चीज क्या है? नदामत और शर्मंदगी। और दूसरी चीज क्या है? फरमाया फस्तगफरू लिज़ुनूबिहिम, फौरन अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की क्या मांगी? माफी। देर नहीं, शैतान हम सब का दुश्मन है और उसने तो जब वो रांदे दरगाह कर लिया गया उसने कसम खाई दुश्मनी पर और इस अंदाज से कसम खाई लआतियन्नहुम। अरबी जानने वाले जानते हैं इसमें लाम ताकीद का है और आखिर में लआतियन्नहुम इसमें नून ताकीद का है, नून सकीला। ताकीद के लिए दो नून होते हैं, एक जज़्म वाला नून और एक तशदीद वाला नून। तशदीद वाले नून में ज्यादा ताकीद होती है, तो लामी ताकीद बानूनी ताकीद तीन तरह से ताकीद, डबल ताकीद है इसके अंदर। तो ताकीद करके क्या कहा? लआतियन्नहुम, जरूर भी जरूर आऊंगा मैं, मिम बैन अईदीहिम, आगे से भी
वमिन खल्फिहिम पीछे से भी, व अन अयमानिहिम दाएं से भी, व अन शमाइलिहिम और बाएं से। सुम्मा ला तजदु अक्सरहुम शाकिरीन, और परवरदिगार जब मैं दाएं बाएं आगे पीछे से आऊंगा तो आप अपने बंदों में से अक्सर को शुक्रगुजार नहीं पाएंगे, अक्सर मेरे बहकावे में आएंगे। हाँ, कुछ मखसूस बंदे अल्लाह के ऐसे हैं जहां शैतान पहले हथियार डाल चुका है, कह दिया इल्ला इबादका मिनहुमुल मुखलसीन, आपके जो मुखलस बंदे हैं उन पर मेरा बस नहीं चले। और अल्लाह ने भी उनकी उनका इस्तिज़ना फरमाया कि इन इबादी यकीनन मेरे बंदे, लैसा लका अलैहिम मिन सुल्तान, ए शैतान तेरा उन पर बस नहीं चले। अब हमको सोचना अपनी जगह कि इन इबादी जिनको अल्लाह ने मेरे बंदे कहा है, यूं तो अल्लाह पाक ने हम गुनहगारों को भी अपने बंदे कहा है, बोलिया इबादी अल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम, वहां मुजरिमों गुनहगारों को भी अपने बंदों में शामिल फरमाया है, लेकिन यहां मखसूस बंदे इन इबादी यकीनन, यहां भी अल्लाह पाक ने इन्ना लाया, ये भी तहकीक के लिए, बित तहकीक इबादी मेरे बंदे जो हैं, लैसा लका अलैहिम मिन सुल्तान, तेरा उन पर बस नहीं चले। अब जब शैतान का बस हम पर चल गया, इसका मतलब अभी हम उस जुमरे में शामिल नहीं। अगर हम ये चाहते हैं कि शैतान का हम पर काबू नहीं चले, उसकी एक सूरत यह है कि बस अल्लाह ताला के साथ अपना ऐसा मजबूत ताल्लुक करें कि शैतान हथियार डालने पर क्या हो जावे, मजबूर हो जावे। और शैतान उन्हीं बंदों के मुकाबले में हथियार उसने पहले ही डाल दिए जब कह दिया इल्ला इबादक मिनहुमुल मुखलसीन, मगर तेरे मुखलस बंदे, मुंतखब बंदे। तो वल्लज़ीन इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन औ ज़लमू अन्फुसहुम ज़करुल्लाह, तो पहली चीज क्या है, नदामत, कि बंदे को एहसास हो कि मैंने किस जात की क्या की, नाफरमानी। फ़स्तग़फ़रू लिज़ुनूबिहिम, गुनाह करने के बाद नादिम होकर शर्मिंदा होकर अल्लाह की बारगाह में अपने गुनाहों की क्या मांगी, माफी। उसके बाद तीसरी बात यह थी कि अल्लाह फरमाते कि गुनाह कर लिया उन्होंने लेकिन अपने गुनाह पर डटे नहीं रहे, लेकिन अल्लाह पाक बीच में एक जुमला बढ़ाते हैं क्या, वमन यग़फिरुज़्ज़ुनूबा इल्लल्लाह, कि अल्लाह के सिवा है कौन जो गुनाहों को माफ कर दे। ये गोया कि अल्लाह पाक हम गुनहगारों को तसल्ली दे रहे हैं कि तुमने गलती करके, तुमने गुनाह करके जो नादिम होकर मुझसे माफी मांगी, तुमने कोई भेजा हरकत नहीं की, आखिर तुम जाते कहां भाई, जिस काम करने वाले बहुत सारे लोग हूं, एक जगह काम नहीं हुआ दूसरी जगह गया, वहां नहीं हुआ तो किसी और दरवाजे पे गया, वहां नहीं हुआ तो किसी और दरवाजे पे गया, लेकिन जिस काम के लिए एक ही दरवाजा हो, अब बंदा जाए तो जाए। एक बुजुर्ग के बारे में लिखा है, वो इबादत करते थे तो कोई गैबी आवाज आती थी कि चाहे जितनी भी इबादत करो कोई इबादत कबूल नहीं, बार बार ये आवाज आती रही, उनके कोई खादिम वो आवाज सुनते रहे कि हजरत जब आप तहज्जुद पढ़ते हैं रोज एक आवाज आती है कि आप कितना भी कर लो कबूल नहीं, कहा मैं सुन रहा हूं और इतने साल से सुन रहा, कहा हजरत फिर आप इतनी मशक्कत क्यों उठाते हैं जब वहां कबूल नहीं, और रोज निदा आती है कि कबूल नहीं फिर भी आप लगे रहे, कहा भाई दरवाजा एक ही है, अगर कोई और दरवाजा होता तो मैं वहां जाता, दरवाजा एक ही है, अब कबूल हो या ना हो वो तो उनका काम है, मैं दरवाजे से हटने वाला नहीं। फौरन निदा आई कि कबूल अस्त गर्चे हुनर नेस्तत बुजुज, हाँ कबूल है अगर जो कोई कमाल तुम्हारे अंदर नहीं है, इसलिए कि तेरे लिए मेरे दरवाजे के सिवा कोई दूसरा दरवाजा है ही नहीं। तो अल्लाह पाक खुद ही फरमाते हैं वमन यग़फिरुज़्ज़ुनूबा इल्लल्लाह, कि अल्लाह के सिवा है भी कौन जो गुनाहों को क्या कर ले,
माफ कर, वही अल्लाह ताला हमको तसल्ली दे रहे हैं कि तुमने जो गुनाह करके नादिम होकर शर्मिंदा होकर मुझसे माफ़ी मांगी, तुमने कोई बेजा हरकत की नहीं, तुम्हें तो इसके अलावा कोई चारा ही नहीं। देखो ये गुनाह का माफ करने का काम किसी के बस में नहीं, अंबिया हूं, अवलिया हूं, फरिश्ते हूं, कोई भी हो, अल्लाह के सिवा कोई गुनाहों को माफ करने वाला नहीं। इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिद्दीक अकबर को दुआ सिखलाई, अल्लाहुम्मा इन्नी ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب الا انت, کہ گناہوں کو نہیں معاف کرتا مگر آپ, فاغفر لی مغفرۃ من عندك, تو دوسری چیز کیا فرمائی, فاستغفروا لذنوبهم, فوراً اللہ سے اپنے گناہوں کی کیا مانگی, معافی, بیچ میں بڑھا دیا ومن یغفر الذنوب الا اللہ, اور تیسری چیز وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا, गुना हो गया लेकिन गुना पर डटे न रहे, गुना पर डटे, वो गुना करता जा रहा करता जा रहा करता जा रहा और तौबा का नाम ऐसों के लिए वादा नहीं, वादा किसके लिए है कि गुना हो गया और फौरन अल्लाह ताला से क्या मांगी, माफी, और गुना पर डटे नहीं रहे। गुना पर डटे रहने का एक मतलब तो यह है कि आज गुनाह कर लिया और तौबा किए बगैर डटा रहा, और एक ये कि गुनाह हो गया तौबा की फिर गुनाह हो गया फिर तौबा की फिर गुनाह हो गया फिर तौबा की फिर गुनाह हो गया, यहां डटे रहने से कौन सी कैफियत मुराद है, पहली वाली की दूसरी वाली, पहली वाली। इसलिए हजरत सिद्दीक अकबर फरमाते हैं कि मा असर्रा मन इस्तगफरा वइन आदा फिल यौम सबईन मर्रा, कि जो बंदा गुनाह करके अल्लाह से माफी मांगे और तौबा करता रहे वो इसरार करने वाला अगर जो बार बार होता हो, हाँ जब गुनाह करे और गुनाह करने के बाद तौबा करे, तौबा करते वक्त ये इरादा हो कि इंशाल्लाह गुनाह के करीब नहीं जाऊं, उसके बावजूद कभी फिसल गया बेचारा। मैं अक्सर आरज क्या करता हूं, एक मिसाल कि जहां रास्ता फिसला हट का हो, जगह जगह कदम के फिसलने का हो और आदमी को उस रास्ते पर चलना जरूरी हो, तो बताओ कैसे चलेगा, संभल कर चलेगा कि नहीं? लेकिन कितना भी संभल कर चले, रास्ता फिसला हट वाला है, कहीं ना कहीं पैर फिसल जाएगा। अब जब पैर फिसल गया और गिर गया, अब बताइए क्या करेगा, वो पड़ा रहेगा कि फौरन खड़ा होगा, और खड़ा होने के बाद क्या करेगा, सबसे पहले देखा कि गंदगी और नजासत कहां लगी, पास ही कोई नलका वगैरह पानी की नाली हो, कोई पानी का इंतजाम हो, फौरन सबसे पहली फुर्सत में क्या करेगा, उस गंदगी को और नजासत को दूर कर लेगा। जो ही नजासत दूर हो गई फौरन अपना आगे बढ़ना शुरू कर लेगा। लेकिन पहले जितना सिमल कर चल रहा था, अब जो एक मर्तबा गिर गया तो पहले से ज्यादा सिमल कर चलेगा, लेकिन पहले से ज्यादा सिमलने के बावजूद फिर गिरने का खतरा है, कुछ मुसाफत तय की कोशिश के बावजूद फिर गिरा, अब क्या करेगा, पड़ा रहेगा नहीं, फौरन खड़ा होगा, गंदगी नजास्त को देखकर फौरन साफ करेगा और आगे चलेगा, और पहले से ज्यादा फिर आगे बढ़ा, फिर गिर गया, लेकिन वो दाएं बाएं देख रहा है कि कुछ ऐसे साथी भी हैं जो शुरू ही से मेरे साथ चले लेकिन मैंने उनको गिरता हुआ नहीं देखा। अब फौरन उनमें से किसी का हाथ पकड़ लिया, अब हाथ पकड़ने के बाद किसी तजुर्बेकार का, किसी माहिर का, अब गिरने का इम्कान कम होगा कि ज्यादा, कम होगा, खत्म नहीं होगा, खत्म कैसे होगा, इसलिए कि जिसका उसने हाथ पकड़ा है ताकि गिरने से बच जाऊं, वो बेचारा खुद भी गिर सकता है। अंबिया अलैहिस्सलाम के अलावा कोई भी ऐसा नहीं जिसके बारे में ये गारंटी दी जा सकती हो कि वो जिंदगी भर कभी नहीं गिरेगा, अंबिया गिरने से मासूम, अंबिया से गुनाह नहीं होता,
हाँ दूसरों से हो सकता है, लेकिन दूसरों से हमारे और दूसरों के दरमियान औलिया अल्लाह बुजुर्गान दीन के दरमियान आसमान जमीन का फर्क है। हम गिरते हैं, देखिए गंदगी लग गई, नजासत लग गई, हमको एहसास नहीं, लेकिन उनसे वो गुनाहों वाली नजासत बर्दाश्त नहीं होती। हमको इतनी नजासतें लग गई, अल्लाह इन नजासतों को दूर करे, हमको नजासतों का एहसास ही नहीं रहा। या बालफाजी दीगर कहिए कि अब वो अंदर की, देखो कुछ नजासत तो इन आंखों से नजर आती है और कुछ नजासत दिल की आंखों से नजर आती है। शुरू शुरू में जब तक ईमान वाला बंदा गुनाह नहीं करता, जब भी उससे अचानक कोई गुनाह हो गया और अंदर नजासत लग गई और लग जाती है, और मैं नहीं कहते, इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलाम का इरशाद है, तो जो बंदा गुनाह का आदी न हो लेकिन बशरियत की बुनियाद पर गुनाह हो गया और गुनाह होते ही नजासत लग गई, उसको दिल की आंखों से वो नजासत नजर आ रही है। जैसे हम जाहिरी आंखों से नजासत को देखें, अब लोगों के दरमियान चलना फिरना है, हम उस नजासत के साथ नहीं रह पाएंगे। सबसे पहली फुर्सत में हम पानी तलाश करेंगे, साबुन तलाश करेंगे और इस हद तक इस नजासत को धोएंगे कि नजासत का असर भी न रहे। ऐसे ही जिनके दिलों के अंदर बसीरत जिंदा कायम होती है, जिनके दिल अंधे नहीं होते, जब उनसे कोई गुनाह सरजद हो जाता है तो उस गुनाह के सरजद होने की वजह से जो नजासत लग गई वो दिल की आंखों से उस नजासत को देख लेते हैं। और यहां तो हमको लोगों के दरमियान चलना फिरना कहीं किसी की नजर न पड़ जाए, हम उस नजासत को बर्दाश्त। अल्लाह के बंदों को यह मालूम होता है कि हमें अभी अल्लाह की बारगाह में जाना है और अल्लाह का लोगों की नजरें हमारे लिबास पर, बदन का जो हिस्सा लिबास के अंदर छुपा हुआ वहां तो लोगों की नजर किस पर होगी? लिबास पर। और जो हिस्सा लिबास में छुपा हुआ नहीं वहां लोगों की नजर किस पर होगी? जाहिरी खाल पर, चेहरे पर, हथेलियों पर, पैरों पर। इसलिए इन मौके में भी कहीं नजास लग गई हो हम नहीं चल पाएंगे, बर्दाश्त नहीं होगा, यार लोग क्या कहेंगे, इसलिए हम धोने के लिए मजबूर हैं। और ये जो गुनाहों की नजासत, ये कपड़े पे नहीं लगती, गुनाहों की नजासत आंखों पर लग तो जाती है लेकिन वो नजर नहीं आती। अल्लाह सत्तार हैं, अपने बंदू की सत्ताई करते रहते हैं, वरना अल्लाह को कुदरत है कि जिन आंखों से गुनाह किया इस आंखों से किए हुए गुनाह की नजासत आंखों में लग जाती, जुबान से किए हुए गुनाह की नजासत जुबान पर लग जाती, हाथों से किए हुए गुनाहों की नजासत हाथों पर जाहिर हो जाती, लेकिन अल्लाह ताला सत्तारुल उयूब है। आंखों ने गुनाह किया, नजासत दिल पर लग गई, जुबान ने गुनाह किया, नजासत हाथों ने गुनाह किया, नजासत दिल पर लग गई। और इस दिल को अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। हाँ जब कोई गुनाह करते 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 उसका दिल पूरा नजस हो गया, फिर कुछ तो कुछ असर उस अंदर की नजासत का चेहरे पे आने लगता है। और अल्लाह के जिन बंदों को अल्लाह बातनी बीनाई अता करते हैं वो उस नजासत का असर बाज मर्तबा गुनहगारों के चेहरों से महसूस कर लेते हैं, लेकिन चूंकि वो अल्लाह के बंदे हैं तो अल्लाह ताला के अंदर जो सत्तारी की सिफत है जाहिर नहीं करते, इन बंदों के अंदर भी वो महसूस नहीं होने देते। हाँ अगर इस दुनिया के अंदर इस नजासत को दूर नहीं किया फिर ये अंदर वाली नजासत कहां पर जाहिर होगी? कुरान ने साफ फरमाया यौम तब यद्दु वुजूहुम व तस्वद्दु, जिस दिन बहुत से चेहरे सियाह होंगे और बहुत से चेहरे रोशन होंगे। उस दिन जो है बंदगी इबादत और इताअत की नूरानियत और रोशनी कहां मुंतकिल होगी? चेहरे पर। और गुनाहों की नजासत कहां जाहिर होगी?
अल्लाह ताला उस दिन की रुसवाई से हम सब की क्या फरमाए, हिफाजत। तो मैं अर्ज कर रहा था चलते चलते आदमी फिसल जाता है, लेकिन जब भी फिसलता है फौरन उठता है और सबसे पहली फुर्सत में नजासत को क्या करता है, दूर। और जब बार बार गिरा अब तलाश करता है किसी मजबूत आदमी को जो चलने में माहिर हो, उसका हाथ पकड़कर चलता है और हाथ पकड़कर चलने से अब इम्कानात गिरने के क्या हो गए, खत्म नहीं हुए। इसलिए कि अंबिया, इसी पर मैंने बात अर्ज की थी, अंबिया के अलावा जितने भी हैं सब के लिए गिरने का खतरा है, अंबिया नहीं गिरा करते। तो बहरहाल जब भी गिरा फिर संभला, जब भी गिरा फिर संभला, चलते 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 गिरते उठते पड़ते कहां पहुंचेगा, मंजिल तक पहुंचेगा कि नहीं। अगर उसने हिम्मत नहीं हारी, गिरता रहा और सिमलता रहा चलता रहा, इंशाल्लाह कहां पहुंचेगा। अगर वो न गिरता तो जल्दी पहुंचता, लेकिन गिरता भी रहा बेचारा बीच में, लेकिन गिरने के बाद फौरन संभलता रहा, इंशाल्लाह कहां पहुंचेगा। बस इस मिसाल को जहन में रखकर हम ये सोचें कि ये जो इस वक्त का माहौल है इसमें कदम कदम पर फिसलने का खतरा है, कदम कदम पर। इसलिए हम सबको इस फिसलाहट वाले माहौल में संभल कर चलना, और इस पर संभल कर चलना जरा मुश्किल है, लेकिन अल्लाह के बंदे जब हिम्मत करते हैं तो अल्लाह ताला की मदद शामिल हाल है। और सबसे ज्यादा फिसलाहट जो होती है आजकल के इस माहौल में वो आंखों के जरिए। इसीलिए असल तफसीली बयान तो हमारे हज़रत मुफ्ती साहब इंशाअल्लाह असर के बाद फरमाएंगे। ये जो मुसीबत आई, ये जो सैलाब आया, इसकी वजूहात मुख्तलिफ, हकीकत अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन जाहिरी तौर पर जो जराइम जो गुनाह इसके सबब महसूस किए जा रहे हैं उनमें सबसे पहला और सबसे बड़ा जुर्म और सबसे उमूमी जुर्म वो बेपर्दगी और बेहयाई वाला गुनाह। मैं कल भी परसों ईद के मौके पर अर्ज कर रहा था, सूद का गुनाह बहुत बड़ा गुनाह है और बहुत हो रहा है, लेकिन उम्मीद है कि उम्मत की अक्सरियत सूद के गुनाह में बिलवास्ता मुलविस, यानी खुद वो सूदी लेन देन में अक्सरियत ऐसी होगी इंशाअल्लाह। रिश्वतखोरी का जुर्म आम है, शायद कोई ऑफिस ऐसा हो, कोई दफ्तर ऐसा हो जहां छोटे या बड़ा कोई कागज बगैर रिश्वत के आगे बढ़ता हो, लेकिन इसके बावजूद हमारी रियासत की अक्सरियत बिलावास्ता रिश्वत सतानी के जुर्म में मुबतला। एक है रिश्वत लेना, एक है रिश्वत देना, दोनों गुनाह हैं, लेकिन फर्क रिश्वत देने का एक गुना यह है कि आदमी रिश्वत देकर नौकरी हासिल कर रहा है, आदमी रिश्वत देकर कोई ऐसा काम हासिल कर जो उसका था नहीं। एक हमारा किसी के पास कोई काम ऐसा अटका हुआ है कि हमारे लिए उसके बगैर कोई चारा नहीं, अब बंदा मजबूर, इसके बावजूद तौबा करे अल्लाह से माफी मांगे। लेकिन जहां तक रिश्वत सतानी का और रिश्वत लेने का, वो जुर्म भारत बहुत बड़ा जुर्म है, लेकिन इस जुर्म के अंदर बिला वास्ता हमारी अक्सरियत इंशाल्लाह मुबतला। गर्जे जितने जुर्म इसके इसके इसकी बुनियादें बन सकती हैं उनमें सबसे बड़ा जुर्म, जिस जुर्म से हम में से शायद किसी किसी का घर खाली हो, वो है हमारे घरों की बेपर्दगी का जुर्म। ये जो हमारे सामने तबका है इंशाल्लाह उम्मीद ये है कि ये वो तबका है जिनको दीन से एक वाबस्तगी, दीन से एक लगाव है। इसलिए चेहरे जहां भी इस तरह की मजलिसें होती हैं अक्सर चेहरे ऐसे जो वहां नजर आते हैं, लेकिन हम भी जब अपने घरों की तरफ नजर दौड़ाएंगे तो ये बेपर्दगी का होना शायद हम में से भी जो दीनदारों का मजमा बजाय नजर आ रहा है, हकीकत में तो अल्लाह ताला वही फैसला करेंगे, हम में भी शायद बहुत कम घर ऐसे होंगे जिन घरों के अंदर बेपर्दगी का जुर्म न होता। तो बहरहाल आज की मजलिस तौबा है,
और तौबा का मतलब मैंने गुजारिश की नदामत और शर्मंदगी, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगना और आइंदा गुनाह न करने का इरादा करना। दूसरों से हम गुजारिश कर सकते हैं लेकिन जहाँ तक अपनी ज़ात का ताल्लुक है, अपनी अब आदमी ये सोचें कि मैं, और हकीकत भी है कि असल तो इज्तिमाई तौबा है कि सारे के सारे तौबा लोग तौबा करें तो इंशाअल्लाह अल्लाह के अजाब से आइंदा महफूज। लेकिन अब बंदा ये सोचे कि जब तक सब तौबा नहीं करेंगे तो मेरे करने से क्या होगा, ये शैतान का धोखा है। अगर हर आदमी यही सोचेगा तो तौबा कौन करेगा, और अगर हर आदमी दो चीजें सोचे, ये जो सैलाब आया उसमें मेरे गुनाहों का दखल है, हर आदमी को सोचना चाहिए। इसीलिए आता है हदीसों में कि जो लोग यूं कहे, जो शख्स ये कहे कि यार लोग हलाक हो गए, इन्हें लोग बदकार हो गए, मुजरिम हो गए, और अपने आप को वो उससे मुस्तस्ना समझता है, अपने को गुनहगार नहीं समझ, फरमाइए सबसे पहला हलाक होने वाला है। इसलिए हर वो आदमी सोचे कि ये जो गुनाह सैलाब आया, ये जो अजाब आया, इसमें जरूर मेरे गुनाहों का दखल है। जब ये होगा उसके बाद ये सोचे कि मुझे तो कम से कम अपनी जात तक तौबा, जब हर आदमी अपनी जगह तौबा करेगा और कम से कम अपने घर की इस्लाह करेगा, घरों की बेपर्दगी हो, घरों की रिश्वत सतानी हो, घरों की सूद खारी हो वगैरह वगैरह, उनसे तौबा करेगा तो खुद ब खुद इज्तिमाई तौबा बनेगी। हर आदमी अपनी जगह दो इस बात को सोचे, जरूर इस अजाब के आने में मेरे गुनाहों का दखल, दूसरी बात मुझे अपनी जात से तौबा करनी है और मुझे अपने घर का निजाम संभालना है। जब हर फर्द अपनी जात के एतबार से और अपने घर के एतबार से अमली कदम उठाएगा तो इंशाल्लाह खुद ब खुद इज्तिमाई सूरत पैदा हो जाएगी। अल्लाह तबारक व ताला इस मजलिस को हम सब के लिए पक्की सच्ची तौबा का जरिया बना दे। अल्लाह तबारक व ताला इन मजालिस को हम सब के लिए अल्लाह की तरफ काम रुजू का जरिया बना दे। अल्लाह ताला ये जो सैलाब आया और ये जो अजाब आया, अल्लाह ताला हम सब के लिए अल्लाह की तरफ काम रुजू का जरिया बना दे, और आइंदा अल्लाह ताला हम सबको आफियत के साथ जिंदा रखे। अल्लाह ताला हमको दीन कामिल पर चलने की तौफीक अता फरमाएँ। सुबहान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, सलामुन अल मुरसलीन।